गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, टुडे वी आर गोइंग टू स्टडी अबाउट प्रेरिज द ग्रास लाइन. दिस इज चैप्टर 7. इन चैप्टर वी विल लर्न अबाउट लाइफ ऑफ द पीपुल. Life of the people. What are the life of the people in the prairies region of North America? How to live their life? So the main occupation of the prairies, the people of the prairies region is agriculture as well as domestication of animals. The main occupation of people in prairies is farming, agriculture. Some European people come in prairie region and convert prairie region in agriculture land, grassland into wheat producing areas. In fact, we also know the prairies region, the grassland, the prairie divided into two parts, eastern part and western part. The eastern part of prairie region is very fertile land. The soil of the eastern part region is very fertile, and the main crops are grown in the eastern side is wheat. Wheat is produce a large amount because the fertile land soil and the wheat is so produce. That is called wheat basket of the world. The wheat is so large quantity are produced in the region of prairies in North America, the USA and Canada region. So surplus wheat are grown that the USA and Canada are the people eat throughout the year. Also they exported these wheat in other countries. So prairie produce wheat in such a big way that they are called wheat basket of world. And beside wheat, people also grow barley, rye, flax, oat and nutrient grass called alfalfa. The main occupation of people is agriculture and domestication. Of
पांच है ना, एक पांच। वहां के लोगों का मुख्य पेशा जो व्यवसाय है, पहला है कृषि खेती बाड़ी फार्मिंग, और दूसरा है डोमेस्टिकेशन ऑफ एनिमल्स। तो मेन एग्रीकल्चर आर डन इन द ईस्टर्न पार्ट, इन द ईस्टर्न पार्ट, ईस्टर्न पार्ट, एंड डोमेस्टिकेशन ऑफ एनिमल्स एंड सम मेजर माइनर क्रॉप्स आर ग्राउंड इन द वेस्टर्न पार्ट ऑफ द प्रेरीज, वेस्टर्न रीजन, वेस्टर्न रीजन। ईस्टर्न पार्ट द लैंड इज वेरी फ्लैट एंड फर्टाइल, एंड द वेस्टर्न पार्ट द लैंड इज हिली एरिया, एंड इन हिली एरिया ओनली फॉर ग्रासेस ग्रो नेचुरली, सो द डोमेस्टिकेशन ऑफ एनिमल्स आर रियर इन द वेस्टर्न पार्ट। The prairies area is stretched over thousands of hectares. Powerful modern machines are used for different types of agriculture work. Each big farm has a small farmhouse called homestead. Homestead. Homestead means a small farm, a small farm where the families, farmers family and few workers stay. Homestead, the place where the small farmers and their workers stay is called homestead. Farms are plowed with the help of big machine, and all the farming work is done by modern automatic machines such as harvesters, sowing machines, threshers, tractors, etc. Modern machine. All works for the agricultural done by modern machine, so very few labors are necessary. Wheat is stored in big barns called silos or elevators, silos or elevators. Wheat is stored in silos. Silos is a pot where the wheat is stored. People in southern prairies grow cotton. This region one for the major cotton growing area in the world. Or southern jo prairies hai, वहां पर कॉटन की, कपास की खेती होती है। द वेस्टर्न प्रेरीज इज हिली, आप लिखेंगे वेस्टर्न प्रेरीज
द पार्ट जो है वो हिली एरिया है, हिली एरियाज द लैंड इज नॉट सुटेबल फॉर ग्रोविंग क्रॉप्स एंड ड्यू टू हिली एरियाज द मेन क्रॉप्स आर नॉट ग्रोन ड्यू टू फर्टाइल लैंड, ड्यू टू बैरन लैंड, लेस फर्टाइल लैंड। The prairies divided eastern part and western part. Eastern part fertile land. Eastern part hilly area. Fertile land, flat land, and so eastern part of prairies, the soil is very fertile. So wheat, maize, rye. Ground in large quantity, but in the western part of the prairies region is hilly area, and this is less fertile land. So here is main domestication is animal. Here. Animal is rearing. The cattle rearing is the main occupation of people here in the western prairies. The cattle graze the open grassland. And what open grassland यहाँ पर पाया जाता है? Open grassland is called ranches. Ranches. Ranches is open grass, flat land where some short grasses are grown naturally, and that is used the grazing animals. In ranches there is a place where cattle are dipped in disinfectant to protect them from disease. This place is called wet. Animals in prairies are here for meat and milk. And here rearing animals cows, buffaloes, sheep, whole meat and milk. Meat and milk. And this area is very fertile and producing main crops, wheat. Main crops wheat, maize, rye,
crop mean right or cotton. And here the reading element for main purpose is meat and milk. प्रेरित के जो पश्चिमी भाग में है वहां पर जो चरागाह है, घास का विशाल मैदान है, वहां पर जो मेन क्रॉप्स नहीं उगाए जाते हैं तो वहां पर झुरमुट घास उगते हैं, तो वहां पर जो जानवर है काऊ बफेलो सीप ये सब पाले जाते हैं ज्यादा हॉर्स, और ये लोग मेन जो पर्पस है उनका मीट एंड मिल्क मांस और दूध के लिए ये सब जानवर पाले जाते हैं। जबकि पूर्वी जो भाग है प्रेरिज का जो जमीन मिट्टी उपजाऊ है वहां पर बहुतायत मात्रा में गेहूं उपजाई जाती है। बताएं गर्मी के दिनों में अमेरिका में यूएसए जो क्षेत्र है वहां पर विशाल जो घास जो गर्मी के दिनों में सूख जाती है, लेकिन कनाडाई का जो क्षेत्र है वह ठंडा है, बर्फ से ढका रहता है, और जो भी गर्मी आती है वो बर्फ पघिल करके पूरे प्रेरिज में पानी भर जाता है, और वही जो गर्मी के दिनों में जो घास जो सूख जाती है वह सड़ गल करके कंपोस्ट खाद बन जाती है, और उसी में पुनः गेहूं बोया जाता है, और इतनी गेहूं होती है वह यूएसए एंड कनाडा अपने दो देशों को खिला करके दूसरे देशों को भी वह निर्यात करता है गेहूं। इसलिए इसे हम गेहूं का कटोरा भी कहते हैं, द बास्केट बॉल ऑफ द वर्ल्ड। बट जो पश्चिमी भाग जो हिली एरिया है, कम उपजाऊ जमीन है, वहां पर घास का भी तो घास का मैदान ही है, वहां पर जानवर पाले जाते हैं, और मेन जानवर जो है काऊ बफेलो सीप ये सब जो है जो मीट और मिल्क के लिए ये लोग पाले जाते हैं। और अमेरिका का एक शहर है शिकागो शहर में जो है जानवरों को दूध भी जो है वहां पर मिलता है और मीट भी, दोनों को डिब्बा बंद किया जाता है, इतने दूध होती है कि वहां पर जानवरों को मशीन से के माध्यम से वहां पर दूध दुआ जाता है, और उन दूध को वे लोग डिब्बा में बंद करके जहां तहां बेचते हैं, और मांस को भी वे लोग जो है वहां पर डिब्बा बंद करके पैकिंग करके दूसरी जगह बेचते हैं। तो अमेरिका का शिकागो शहर जो है स्लॉटर होम जिसे हम कसाई खाना भी कहते हैं, रियर फॉर एनिमल मीट मॉडर्न मशीन यूज फॉर मिल्किंग द कैटल इन डेयरी फार्म्स। और वहां पर जो है इतने दूध होती है, इतने जानवर है कि आदमी को वहां पर दूध पाना बड़ी मुश्किल है। एनिमल्स आर स्लॉटर्ड इन बिग स्लॉटर हाउस। शिकागो इज द मेन सेंटर ऑफ मीट प्रोसेसिंग। शिकागो जो शहर है, शिकागो ए मेन सिटी ऑफ यूएसए वेयर द मीट प्रोसेसिंग सेंटर। Meat
प्रोसेसिंग सेंटर और वह स्लॉटर, यहाँ पर स्लॉटर हाउस है, खाना यहीं पर है शिकागो शहर में जो यूएसए में है। और यहाँ पर जाना जो मांस बड़े बहुत से जानवरों को काट करके उसके मांस को एथी किया जाता है और एक्सपोर्टेड टू यूरोपियन कंट्रीज और यूरोप के जो है कंट्रीज में उसको भेजा जाता है। कुछ लोग जो है प्रेरी रीजन के लोग वो खान में भी काम करते हैं और मेनी मिनरल्स आर फाउंड इन प्रेरीज, लिग्नाइट कोल एंड मिनरल आयर आर माइंड इन मेन क्वांटिटी। मेन मिनरल्स, मेन मिनरल्स यहाँ पर जो है लिग्नाइट, लिग्नाइट कोल, मिनरल आयर, मिनरल आयर सब कहते हैं। बहुत से फैक्ट्रीज है वहां पर स्थापित किए गए हैं। पीपुल ऑफ प्रेरीज लीड ए लग्जरियस लाइफ विथ ऑल मॉडर्न एमिनिटीज, और प्रेरीज के लोग जो हैं अब वहां पर जो है बहुतायत मात्रा में गेहूं का उत्पादन किया जा रहा है, बहुत से जानवर पाले जा रहे हैं, बड़े बड़े फार्म लैंड है जिसको हम रेंचेज कहते हैं। एक फार्म लैंड जो है 1000 हेक्टेयर में फैले हुए हैं और इतने गेहूं की खेती होती है कि अपने देश के लोगों को खिला पिला करके भी दूसरे देशों को भेजते हैं। और बड़े बड़े फार्म हाउस है और उस फार्म हाउस में बहुत से जानवर को पाले जाते हैं, एक साथ हजारों हजार जानवर आते हैं, सभी को मशीन के द्वारा दूध दुहा जाता है, मशीन से ही दूध को शुद्ध करके मीट जानवर को मीट को भी डिब्बा बंद करके वहां से लोग निर्यात करते हैं, भेजते हैं। और इससे वे इतने धन धान्य हो गए हैं कि अब वे बहुत ही लग्जरियस जीवन, शान शौकत वाला जीवन व्यतीत कर रहे हैं। अब वे अपने घरों में एयर कंडीशन, कार, टेलीविजन, कंप्यूटर और बहुत से चीजें, कम्युनिकेशन के चीजें जो है वे लगा लिए हैं। मॉडर्न एमिनिटी, एमिनिटी मीन्स आवश्यकताओं की चीजें। इन फैक्ट द पीपल ऑफ प्रेरीज वर्क वेरी हार्ड, और ये सब हुआ उनके लगन मेहनत के बदौलत। उन लोगों ने बड़े मेहनत किए, बड़े हार्ड परिश्रम किए, है ना, दे मेक वेरी लेबोरियस वर्क, है ना, दैट रिजल्ट इज फाउंड दैट वे लीड ए कंफर्टेबल लाइफ एंड बिकॉज एडवर्स क्लाइमेट we should appreciate the effort of people of prairies. So here we know the people of prairies how lived and how survive the people of prairies. The people of prairies are very laborious. They make hard work in agriculture, their farmhouse, their animals, that the result they lead a comfortable luxurious life. So this is we know about we the main grassland found in North America, the countries of USA and Canada. Thank you.